हेलो फ्रेंड, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। मु प्रभाकर, आपण देखुचंती ओडिया शक्ति टीवी। चलंतु जानि नबा आज दिनर 20टी बड़ गुरुत्वपूर्ण लाटेस्ट न्यूज अपडेट। आजिर बड़ खबर जानिबे, गाड़ी सहित 5 एकर जमी थिले फेराइबाकू पड़िबो राशन कार्ड। सरकारक बड़ घोषणा, ताहा सहित आसंता 18 तारिख रे देश रे बंद रहिबो ट्रेन चलाचल। चाषी बड़ घोषणा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नुआ योजना। से आपको अनुरोध, वीडियोटी 13 रु 14 मिनट जाए देखिए, जहाद्वारा देश विदेश आरंभ करी ओडिशार समस्त टॉप न्यूज अपडेट जानीपारे। आपण को भल पाइबा देबे, वीडियो को लाइक करेंगे, तले लाल कलर बटन टी टच करी सब्सक्राइब करी पाखे बेल बटन टी टच करी ऑल नोटिफिकेशन ओके कर रखे, जहाद्वारा आज दिनर सबु खबर जानीपारे। आज परवर्ती खबर, पश्चिम ओडिशा विकास परिषदर बजेट 200 कोटी टंका को वृद्धि हैला। सूचना अनुसार मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक वीडियो कॉन्फ्रेंस जरिया रे पश्चिम ओडिशार विकास परिषदर कार्यक्रम समीक्षा करिसेंती। ताहा सहित युवक युवती मानक पई जेपरी रोजगार अधिक सुजोग सृष्टि हबो, सेथिपई जत्रमान हबाकू मुख्यमंत्री परामर्श देइचंती। पश्चिम ओडिशा विकास परिषदर बजेट परिमाण वर्ष को 3 कोटी थिबा बेले एबे ताहाकू 100 कोटी टंका वृद्धि करा जायथिबार सूचना मिलिछि। आजिर परवर्ती खबर, 2 लाख कोटी टंकार अनुकंपा राशि घोषणा कले प्रधानमंत्री। सूचना अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आंध्र प्रदेशर कुर्नूल जिले में घटिथिबा सड़क दुर्घटना रे पीड़ितांक पई 2 लाख टंकार अनुकंपा राशि अनुमोदन करिथिबार सूचना मिलिछि। जीरो परवर्ती खबर, सीबीएसई प्रैक्टिकल परीक्षा रे अनुपस्थित रहिबा छात्र छात्री को पुणी मिलिबो सुजोग। सूचना अनुसार जदि कौनसी छात्र छात्री सीबीएसई 10th और 12th प्रैक्टिकल परीक्षा रे कौनसी कारणरू सामिल होई पारि नाहांती, सेमान को प्रथम थर प्रैक्टिकल परीक्षा रे पुणी थरे सामिल करा जिवो। एथिपाई परीक्षार्थी को निज स्कूल सहित संपर्क करने को पड़िबो। कोविड-19 जोगु सीबीएसई एमिति निष्पत्ति नेइछि, कारण मार्च 1 तारिख रु सीबीएसई 10th और 12th श्रेणीर प्रैक्टिकल परीक्षा हबो बोली सूचना मिलिछि। जीरो परवर्ती खबर, बढ़ी पारे पनीपरिबा दाम। तेल दाम बढ़िथिबारु ट्रक मालिकंक हड़ताल चेतावनी। सूचना अनुसार आगामी दिन में फल पनीपरिबा आदि महंगा होइजिबो। पेट्रोल डीजेल दाम बढ़िबा परे खाउटी एबे चिंतार अछंती। एबे ट्रांसपोर्ट रो सबुठू बड़ संस्था एआईएमटीसी चेतावनी देइछि जे सरकार जदि एही मामला रे किछि उचित पदक्षेप न नियंती, ताहाले आगामी दिन में ट्रक संघ पक्षरु वर्तमान सुधा हड़ताल करा जिवो, जहा फल रे ट्रांसपोर्ट देश में बंद हबो। सेथिपाई आगामी दिन में पनीपरिबा ठू आरंभ करी विभिन्न फल सामग्री महंगा होई पारे बोली सूचना मिलिछि। जीरो परवर्ती खबर, फिंगर 4 रु सैन्य प्रत्याहार कला चीनी। सूचना अनुसार भारत चीन विवाद धीरे धीरे शांत पड़िबारे लागिछि। सोमवार पूर्व लद्दाखर पेंगंग ह्रदर उत्तर कूल रे थिबा फिंगर 4 अंचलरू सैन्य प्रत्याहार चीन करिथिबार सूचना मिलिछि। आजिर परवर्ती खबर, मार्च 1 रु राज्यर वरिष्ठ नागरिकों को दियाजिबो कोरोना टीका। सूचना अनुसार ओडिशा रे जारी रहिछि कोरोना टीकाकरण। मार्च 1 तारिख रु राज्यर वरिष्ठ नागरिकों को दियाजिबो कोरोना टीका। एने सूचना देइचंती स्वास्थ्य विभागर मुखपात्र। ताहा सहित मार्च 1 तारिख ठारू 50 वर्ष रु अधिक वयस्कों को ओडिशा रे टीकाकरण करा जिवो बोली सूचना मिलिछि। जीरो परवर्ती खबर, रविंक गिरफ को निंदा करी आसंता 18 तारिख रे देश रे ट्रेन बंद करिबे आंदोलनरत चाषी। सूचना अनुसार बेंगलुरुर युव जलवायु कर्मी दिशा रवि को दिल्ली पुलिस गिरफ करबा परे दिशा को समर्थन रे आगकू आसिचंती आंदोलनकारी कृषक। एक प्रेस वार्ता प्रकाश करी मिलित कृषक संगठन रवि गिरफ को निंदा करने सहित तांको मुक्त करने पाई दाबी करिसेंती। सेथिपाई देशर आंदोलनरत चाषी भाई माने आसंता 18 तारिख रे 4 घंटा पर्यंत देशर
समस्त ट्रेन चलाचल बंद करिवे बोली सूचना मिली। आज परवर्ती खबर एही 4टी सरकारी बैंकर हब घरोईकरण। सूचना अनुसार देश में थिबा 4टी राष्ट्रायत्त बैंकर घरोईकरण करने को सरकार निष्पत्ति नैचंती। एही 4टी बैंक हैला भारत सरकार बैंक ऑफ महाराष्ट्र, बैंक ऑफ इंडिया, इंडियन ओवरसीज बैंक, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया को सरकार घरोई कंपनी हाथ में टेकीदेवे बोली सूचना मिली। आज परवर्ती खबर कलाहांडी कर्लापाट हाथी मृत्यु प्रसंग जातीय स्तर विशेषज्ञ परामर्श नेबाकू कहिले मुख्यमंत्री। सूचना अनुसार कलाहांडी जिलार कर्लापाट अभयारण्य घटुथिबा हाथी मृत्यु संपर्क में मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक वीडियो कॉन्फ्रेंस जरिया समीक्षा करिसेंती। एही घटना रे मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक उद्वेग प्रकाश करने सहित राज्य तथा देशर विशेषज्ञ परामर्श नहीं आवश्यक पदक्षेप नेबाकू मुख्यमंत्री परामर्श देथिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर राजधानी रे छात्र कांग्रेसर बिना हेलमेट रे बाइक रैली डीसीपी कहले नियाजिब कार्यानुष्ठान। सूचना अनुसार कांग्रेस पक्षर बंद पालन बेले राजधानी भुवनेश्वर रे छात्र कांग्रेस पक्षर बाइक रैली होइथिला, किंतु अधिकांश छात्र कांग्रेसर कर्मी माने बिना हेलमेट रे बाइक चलाउथिबार नजर आसीथिले। सेथिपाई डीसीपी कहिसंती जे आगामी दिन रे जो माने बिना हेलमेट रे बाइक चलाउथिले सेमानक उपरे दृढ़ कार्यानुष्ठान नियाजिब बोली सूचना देइचंती। आज परवर्ती खबर नेताजी बस टर्मिनाल पाई हाईकोर्ट को अनुमति। सूचना अनुसार कटक रे नेताजी सुभाष बोस टर्मिनाल पाई बाट फिटिची। बस टर्मिनाल को विरोध करी दायर होइथिबा 2टी मामला खारज करिसंती हाईकोर्ट। फल बस टर्मिनाल पाई अनुमति मिलिथिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर कमिला शीत आज ओडिशा रे काल बैशाखी वर्षा संभावना। सूचना अनुसार धीरे धीरे ओडिशारू शीत कमुची। ओडिशा को आगामी दिन रे वर्षा हब बोली पाणीपाग विभाग अपडेट दिया जाइछि। रिपोर्ट अनुसार आज बरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर, सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज जिला उपरे गोटिए किंबा 2टी स्थान रे हालुका और मध्यम धरणर कालबैशाखी वर्षार संभावना अछि बोली पाणीपाग विभाग सूचना दिया जाइछि। आज परवर्ती खबर चाषी आंदोलन को नहीं भयभीत मोदी सरकार। कृषि आईन प्रचार प्रसार पाई खर्च कलेनी 8 कोटी टंका। सूचना अनुसार दीर्घ 2 मास धरी नुआ दिल्ली रे चली रही चाषी आंदोलन, जहाकु नहीं देश कहीं विदेश रे मध्य एहारी उपरे समालोचना चली। एपरी बदनामरू मुकुलिबा पाई केंद्र सरकार जोरसोर उद्यम मध्य आरंभ करिसेंती। कृषि आईन प्रचार प्रसार पाई 8 कोटी टंका खर्च करिथिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर नुआ प्राइवेसी पॉलिसी व्हाट्सएप को सुप्रीम कोर्ट को नोटिस। सूचना अनुसार यूरोपीय देश गुड़िक तुलन में भारत में प्राइवेसी पॉलिसी बेस खराब रही। व्यक्ति गोपनीयतार सुरक्षा करने न्यायपालिकार कर्तव्य रही। एभली आवेदनर शुणाणी करी सुप्रीम कोर्ट केंद्र सरकार और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म व्हाट्सएप को नोटिस जारी करिसेंती जे लोकंकर गोपनीयता सेमानक पाई सबुठु अधिक मूल्यवान बोली सुप्रीम कोर्ट निर्देश शुणाइचंती। परवर्ती खबर एलपीजी गैस दाम 50 टंका पुणी थरे वृद्धि हैला। सूचना अनुसार पेट्रोल और डीजेल दर रे निया लगी जाइछि, कारण एपटे सरकारी तैल कंपनी गुड़िक पुणी थरे एलपीजी गैसर दाम वृद्धि करिसंती। 14.2 किलो विशिष्ट एलपीजी दर सिलेंडर पिछा 50 टंका वृद्धि करने को कंपनी माने घोषणा करिसंती, जहा फल आगामी दिन में ओडिशा रे 800 टंका छुईब एलपीजी गैस दाम बोली सूचना मिली। आज परवर्ती खबर ओडिशा स्वास्थ्य कर्मी को दियागला कोरोना टीकार द्वितीय डोज। सूचना अनुसार राज्य में आरंभ होइछि स्वास्थ्य कर्मी को द्वितीय डोज कोविड टीकाकरण कार्यक्रम। वर्तमान सुधा प्रथम डोज टीका नहीं 4 लाख रु अधिक लोक। यह स्वास्थ्य कर्मी को टीकाकरण पाई लक्ष्य धार्यर पाखापाखि 90% बोली कहुଯାଇଛି। सेपटे
କ୍ୟାପିଟାଲ ହସ୍ପିଟାଲ ନିର୍ଦ୍ଦେଶକ ଲକ୍ଷ୍ମୀଧର ସାହୁ କାଲି ଦ୍ୱିତୀୟ ଡୋଜ୍ କୋଭିଡ୍ ଟିକା ନେଇଥିବାର ସୂଚନା ମିଳିଛି। ଆଜିର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ରାଉରକେଲା ବିମାନ ଘାଟିରୁ ଶୀଘ୍ର ଉଡ଼ିବ ବିମାନ। ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ବ୍ୟୁରୋ ଅଫ୍ ସିଭିଲ୍ ଏଭିଏସନ୍ ସିକ୍ୟୁରିଟି ଡିଜି ଉଷା ପାଢ଼ୀ ଏନେଇ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି। ଉଷା ପାଢ଼ୀ ଟ୍ୱିଟ୍ ପରେ ଏବେ ରାଉରକେଲା ବିମାନ ଘାଟିରୁ ବିମାନ ଉଡ଼ିବା ଏକ ପ୍ରକାର ସୁନିଶ୍ଚିତ ହୋଇଥିବାର ସୂଚନା ମିଳିଛି। ଆଜିର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ବେଲଗାମ ତୈଳ ଦର ଆଜି ପୁଣି ବଢ଼ିଲା ଓଡ଼ିଶାରେ ପେଟ୍ରୋଲ ଦାମ। ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଦିନକୁ ଦିନ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ପେଟ୍ରୋଲ ଡିଜେଲ ମୂଲ୍ୟ ବୃଦ୍ଧି କରୁଛନ୍ତି। ଆଜି ଓଡ଼ିଶାର ରାଜଧାନୀ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ପେଟ୍ରୋଲ ଲିଟର ପିଛା 89 ଟଙ୍କା 68 ପଇସାରେ ପହଞ୍ଚିଥିବା ବେଳେ ଡିଜେଲ ପ୍ରତି ଲିଟର ପିଛା 86 ଟଙ୍କା 45 ପଇସାରେ ବିକ୍ରି ହୋଇଥିବାର ସୂଚନା ମିଳିଛି। ଆଜିର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଏବେ ଦେଶରୁ କରୋନା ହେବ ଅଲ୍ ଆଉଟ୍, ଆସିବାକୁ ଯାଉଛି ଆହୁରି 18ରୁ 19 ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍। ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଦେଶରୁ କରୋନା ସଂକ୍ରମଣ ପ୍ରାୟତଃ ସମାପ୍ତ ହେବାକୁ ବସିଛି। ଏହାରି ମଧ୍ୟରେ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ମନ୍ତ୍ରୀ ହର୍ଷବର୍ଦ୍ଧନ ସିଂ କହିଛନ୍ତି ଯେ କୋଭିଡ୍-19 ଟିକା ପ୍ରସ୍ତୁତ ପାଇଁ 18ରୁ 19 ଟିକା କମ୍ପାନୀ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଜାରି ରଖିଛନ୍ତି। ସମସ୍ତ ପରୀକ୍ଷଣ ବିଭିନ୍ନ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ କରାଯାଉଛି। ଦେଶରେ ଏବେ କରୋନା ଅଲ୍ ଆଉଟ୍ ହେବାକୁ ଯାଉଛି ବୋଲି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ମନ୍ତ୍ରୀ ଅପଡେଟ୍ ଦେଇଛନ୍ତି। ଆଜିର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଜୋର ଧରୁଛି ବାଇଲ ପ୍ରତିହାର ପ୍ରତିବାଦ, ଆଜି ସବୁ ମନ୍ଦିରରେ ଘଣ୍ଟମାଡ଼ କରି ପ୍ରତିବାଦ କରାଯିବ। ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଏକାମ୍ର କ୍ଷେତ୍ର ପାଇଁ ବାଇଲ ପ୍ରତିହାର ନେଇ ଜୋରଦାର ହେବାକୁ ଯାଉଛି ପ୍ରତିବାଦ। ନିଖିଳ ଓଡ଼ିଶା ସେବାୟତ କମିଟି ପକ୍ଷରୁ ଆଜି ଓଡ଼ିଶାର ସବୁ ମନ୍ଦିରରେ ଘଣ୍ଟମାଡ଼ କରି ପ୍ରତିବାଦ କରାଯିବ। ସକାଳ 10ଟାରୁ ଏହି ପ୍ରତିବାଦ ଆରମ୍ଭ ହେବ ବୋଲି ସୂଚନା ମିଳିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ବଦଳିବ ଓଭରଟାଇମ୍ ନିୟମ, 15 ମିନିଟ୍ ବି ଅଧିକ କାମ କଲେ ମିଳିବ ପାରିଶ୍ରମିକ। ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଦେଶର ଏବେ ନୂଆ ଶ୍ରମ ଆଇନ ଆଣିବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି ମୋଦି ସରକାର, ଯାହାର ସିଧାସଳଖ ବେନିଫିଟ୍ ଦେଶର ଶ୍ରମିକ ଭାଇମାନଙ୍କୁ ମିଳିପାରିବ। ପୂର୍ବରୁ ଆପଣ 15 ମିନିଟ୍ରୁ ଅଧିକ କାମ କଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ପାରିଶ୍ରମିକ ଟଙ୍କା ମିଳୁନଥିଲା। ଯଦି ଏହି ନିୟମ ଲାଗୁ କରାଯିବ ତାହେଲେ ସମସ୍ତ ଶ୍ରମିକ ଭାଇକୁ 15 ମିନିଟ୍ରୁ ଅଧିକ କାମ କଲେ ପାରିଶ୍ରମିକ ମଜୁରୀ ଟଙ୍କା ମିଳିପାରିବ ବୋଲି ସୂଚନା ଆସିଛି। ଆଜିର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ପରେ ଏକାମ୍ର କ୍ଷେତ୍ରରୁ ବାଇଲ ପ୍ରତ୍ୟାହାର ଦାବି କଲେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ। ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ପୁରୀ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିରରୁ କେନ୍ଦ୍ରର ପ୍ରସ୍ତାବିତ ବାଇଲ ପ୍ରତ୍ୟାହାର ହୋଇଥିବା ବେଳେ ଏକାମ୍ର କ୍ଷେତ୍ର ପାଇଁ ବାଇଲ ବଳବତ୍ତର ରହିଛି। ଏହାକୁ ନେଇ ରାଜ୍ୟ ରାଜନୀତିରେ କମ୍ପନ ମଧ୍ୟ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି। ଏହାରି ମଧ୍ୟରେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ କହିଛନ୍ତି ଯେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ତୁରନ୍ତ ଏକାମ୍ର କ୍ଷେତ୍ରରୁ ବାଇଲ ପ୍ରତ୍ୟାହାର କରନ୍ତୁ ବୋଲି ଅପଡେଟ୍ ଦେଇଛନ୍ତି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ପେପରଲେସ୍ ହେବ ବିଧାନସଭା। ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଆଗାମୀ ବିଧାନସଭା ଅଧିବେଶନ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ କାଗଜବିହୀନ ହେବ। ବିନା କାଗଜରେ ସିଏଜି ରିପୋର୍ଟ, ଅର୍ଥନୈତିକ ସର୍ଭେ ରିପୋର୍ଟ ଓ ବଜେଟ୍ ରିପୋର୍ଟ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେବ। ଏଥିସହ ତାରକା ଓ ଅଣତାରକା ପ୍ରଶ୍ନ ବି ନେଭା ଆପ୍ରେ ଜରିଆରେ ମିଳିବ ବୋଲି ସୂଚନା ମିଳିଛି। ଆଜିର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଗାଡ଼ି କିମ୍ବା ଟିଭି ଥିଲେ ଫେରାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ ରାସନ କାର୍ଡ଼, ନହେଲେ ହେବ ଦୃଢ଼ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ। ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ରାସନ କାର୍ଡ଼ ହାତେଇଥିବା ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ନୂଆ ନିର୍ଦ୍ଦେଶନାମା ଜାରି କରିଛନ୍ତି କର୍ଣ୍ଣାଟକ ସରକାର। ଯଦି କେହି ଟିଭି, ଫ୍ରିଜ୍, 2 ଚକିଆ ଗାଡ଼ି କିମ୍ବା 5 ଏକରରୁ ଅଧିକ ଜମିର ମାଲିକ ହୋଇ ମଧ୍ୟ ରାସନ କାର୍ଡ଼ ରଖିଛନ୍ତି ତାହେଲେ ସେମାନେ ତୁରନ୍ତ ଏହାକୁ ଫେରସ୍ତ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଆପଣ ଫିଡ଼ବ୍ୟାକ୍ ନିଶ୍ଚୟ ଦେବେ। ଯେମିତି କର୍ଣ୍ଣାଟକ ସରକାର ଏପରି ନିୟମ ଲାଗୁ କରିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ବର୍ତ୍ତମାନ କର୍ଣ୍ଣାଟକରେ, ସେପରି ଭାବେ ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ମଧ୍ୟ ଓଡ଼ିଶାରେ ଏହି ନିୟମ ଲାଗୁ କରିବା ଦରକାର କି ନାହିଁ ଫିଡ଼ବ୍ୟାକ୍ ନିଶ୍ଚୟ ଜଣାନ୍ତୁ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ନିବେଶକଙ୍କ ପାଇଁ ଖୋଲିଲା ଜାମ୍ମୁ କାଶ୍ମୀର, ଶିଳ୍ପ ଉଦ୍ୟୋଗ ସ୍ଥାପନ ପାଇଁ କୋହଳ ହେଲା ନିୟମ। ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଜାମ୍ମୁ କାଶ୍ମୀରରେ ଏଣିକି ବ୍ୟବସାୟିକ ଉଦ୍ୟୋଗ ବସାଇବା ପାଇଁ କୌଣସି ବାଧା ରହିବ ନାହିଁ। କେବଳ ଉଦ୍ୟୋଗ ଆଧାର ପଞ୍ଜୀକରଣ ଥିଲେ ବ୍ୟବସାୟ ଆରମ୍ଭ କରିପାରିବେ ନିବେଶକ ଓ ଶିଳ୍ପ ଉଦ୍ୟୋଗୀ। ପୂର୍ବରୁ ଜାମ୍ମୁ କାଶ୍ମୀରରେ ନିବେଶକ ଓ ଶିଳ୍ପ ଉଦ୍ୟୋଗୀମାନଙ୍କୁ କୌଣସି କାରବାରରେ ନିୟମ କଡ଼ା ଥିବା ବେଳେ ଏଣିକି
नियम को कोहल करिसेंती सरकार बोली सूचना मिली। न्यूज़टी संपूर्ण देखिथिबारु समस्त को अशेष धन्यवाद। वीडियो को शेयर करंतु समस्ते आज दिनर सबु खबर जानी पारिबे।